आखिर शिवलिंग पर इस तरीके से जल चढ़ाने वाले लोगों के घर पर क्यों हादसाएं होती रहती है और तो और बुरी शक्तियों का भी प्रभाव बना रहता है। तो दरअसल ज्यादातर लोग डायरेक्ट जल लाकर शिवलिंग पर उड़ेल देते हैं, लेकिन पौराणिक मान्यता ये है कि इन दोनों चरणों में से सीधे चरण पर गणेश जी, उल्टे चरण पर कार्तिकेय और जिस पर शिवलिंग रखा रहता है वो माता पार्वती के हाथ है और बीच में महादेव की पुत्री अशोक सुंदरी का स्थान होता है। सबसे पहले जल गणेश जी को, फिर कार्तिकेय और फिर अशोक सुंदरी को और फिर शिवलिंग के आसपास माँ पार्वती को जल चढ़ाएं और फिर लास्ट में महादेव के प्रतीक शिवलिंग पर जल चढ़ाया जाता है। और हाँ, महादेव से प्रेम करते हैं तो बस एक सब्सक्राइब कर लीजिए।